ये हमारी A3C मशीन है। इसमें हम लेबल कैसे अटैच करेंगे वो मैं बता रहा हूँ। ये हमारा एक लेबल है, इसको हमें अटैच करना है इस फैब्रिक पे, ठीक है। तो कैसे अटैच करेंगे वो मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको ये वाला बटन है, ये एक बार दबाना है बस ऐसे नॉर्मल। तो यहाँ पे ये W स्विंग आ जाएगा लिखा हुआ, और ये 3 टाइम है, यानी उसको पक्का कितनी बार करना है वो ये यहाँ ये है। और नंबर ऑफ स्टिच कितने रखने हैं वो ये है। तो नंबर ऑफ स्टिच तो मैं कर देता हूँ अभी अपने लेवल के लिए, लेवल के हिसाब से 6, मान लो ये 6 कर दिए मैंने। और ये पक्का करने के लिए 3 बार कर दिया मैंने, 4 बार कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे वो करेंगे हम इससे आगे पीछे लेफ्ट राइट, देखो आगे पीछे जाना है इधर या इधर, जो ब्लिंकिंग करेगा उसको प्लस माइनस हम इन बटनों से करेंगे, ठीक है। और जब आपको ओके लगे तो इसे P दबा देना है, सेव हो जाएगा। अब देखो मैं कैसे करता हूँ इसको, अब मैं स्टिच करके दिखाता हूँ मैं आपको अभी, ठीक है। तो ये देखिए, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे रखा, अभी देखिए सिर्फ मैं एक बार पैडल दबाऊंगा, अपने आप ये टांका लग गया, और फिर इधर लाया, अपने आप ये टांका लग गया। तो इस तरीके से हम देखेंगे तो हमारा लेबल लग जाता है, ठीक है। और ये नंबर ऑफ स्टिच कितने भरने हैं वो आप अपने लेवल के हिसाब से भरेंगे। अभी शायद मैंने एक स्टिच ज़्यादा ले लिया तो इसलिए बाहर निकल गया। ये आपको अपने लेवल के हिसाब से भरना है इसमें स्टिच, तभी ये कंप्लीट लेवल लगा पाओगे आप।